हेलो गाइस, ये वाला नट वहाँ का था, बदली कर दिए थे, इसीलिए हम लोग को थोड़ा दिक्कत हो गया। फिर इस बार बदली करके फिर वहाँ लगा रहे हैं। बस उसको टाइट करेंगे, फिर इसको डाउन करेंगे। यहाँ तक गया है और शायद इससे डाउन होता है। इतना बड़ा गाड़ी भी है गाइस, देख सकते हैं। वो तो उसका डिफरेंशियल हो गया। डिफरेंशियल शायद मेरा आवाज़ क्लियर नहीं आ रहा हो, कहे के लिए हम भी नेट NH हाईवे के पास ही हम बैठे हुए हैं। और वो हो गया, मिशन हो गया, मांडर मिशन टाइट हो ही गया है, बस थोड़ा सा बचा हुआ है। तो सनू भैया, इसको तो डाउन नहीं करना पड़ेगा का? उसके बाद ही पूरा टाइट होगा। अच्छा अच्छा, उससे वो डाउन होता है। देख सकते हैं दोस्त, कैसा बैठ रहा है गाड़ी, सबका डाउन हो रहा है। और डाउन हो जाएगा, अलगिल तो निकल गया खाली। बस ये अंदर चल गया गाइस, पूरा अंदर जाता है। इतना बड़ा गाड़ी को जान रहे हैं, उठाता है पूरा हवा में। आज की ठनठनी ब्लॉक देख रहे हैं गाइस, इतना बड़ा गाड़ी KTM डाला वाला में कुछ नहीं है गाइस, क्योंकि अभी लोडिंग होने जाएगा गाड़ी। अनाज पूरा अनाज से भर जाएगा। अनाज का बोरी रहता है 50-50 kg का। सानू भैया, ये सबको गाड़ी में रख देते हैं, फिर चलते हैं। टाइट करे लागल ये जलाल। टाइट हो गया, क्या और करना है? और करी। हम करे टाइट करे करू। खुल जाएगा वो तो। देख सकते हैं गाइस, ब्लॉग कैसे बना रहे हैं, बहुत तबाही ब्लॉग है अभी तक से। अभी टाइट होते ही है, बस थोड़ा सा खाली बचल है टाइट होने का। ये भी गाड़ी अपना ही है, भैया का है। फिर इसको टाइट करके फिर चलेंगे चरखू के यहाँ। बस थोड़ा सा ही बचा हुआ है, फिर हो ही जाएगा। एक हो गया, 2 गो, 3 गो, फिर तीसरा है, फिर चौथा। ये लकी है। ठीक, हाँ चेक करिए लीजिएगा। बुलबुल भी राह में मर जाई। यहाँ पे कारपेंटरी का काम हो रहा है, वहाँ पे ताबूत बन रहा है गाइस। बुलबुल भी राह में मर जाई, नहीं ताबूत हम गलत सोच रहे थे, वो अथी बन रहा है। क्या बोलते हैं, सोफा। तो भैया काम हो ही गया है, ये सबको रख लिए हैं भैया। फिर हम लोग गाड़ी फॉर्च्यूनर लेला, देख रहे हैं गाइस, अभी अभी तुरंत काफिला निकला मेरे सामने। KTM का चाबी पीछे रख लिए थे और हम सोच रहे कि
हवा में गिर गया गाइस। घंटनी चालू करेंगे और अभी जाएंगे चरकू के पास। चरकू हम लोग का वेट कर रहे हैं, तो चलिए भैया चलते हैं चरकू के पास का।